व्रत संयम नियम ये अहंकार की पुष्टि अगर कर दिए तो सब बेकार हो गए। अहंकार लेने से क्या तपस्या पूर्ण हो गई? यही खास बात है। भगवान के आश्रित होकर दैन्य भाव से आप जल में रहो, चाहे फल में रहो, चाहे रोटी में रहो, चाहे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। आपका चिंतन क्या हो रहा है? आप चिंतन कहाँ में? जहाँ चिंतन वही आपकी स्थिति। हाँ, भगवान के लिए किया जाए और दैन्य रहा जाए और नाम जप किया जाए तो यही तप भगवत प्राप्ति करा देगा। कलयुग में सबसे बड़ा तप है पापाचरण ना करते हुए नाम जप कर लो, बस हमारी बात मान लो। चाहे रोटी खा के रहो, चाहे फल खा के रहो, चाहे पानी पी के रहो, भगवान का स्मरण नहीं हो रहा तो सब बेकार है।